अल्लाह की मखलूक पर रहम करिए, अल्लाह आप पर रहम करेगा। एक शख्स मस्जिद में बैठा है और अपने हाथों में पानी लेकर बिल्ली को पिला रहा है और बिल्ली बगैर डरे हुए पानी को पी रही है। हमें ऐसे ही हुस्न अखलाक रखने चाहिए, अच्छे अखलाक रखने चाहिए, किसी पर जुल्म नहीं करना चाहिए, खिदमत करनी चाहिए, अल्लाह की मखलूक पर रहम करना चाहिए। आप लोगों को अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करें।